हेलो गाइस, वेलकम टू स्पेशल एजुकेशन। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आपका ईपीएफओ का टाइपिंग टेस्ट या मैं बोलूँ स्किल टेस्ट होने वाला है और उसकी एग्ज़ाम डेट कब आएगी, इसका बहुत सारे लोग बेसब्री से वेट कर रहे हैं। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि उससे रिलेटेड बहुत सारे कमेंट्स आए थे आपके मेरी पुरानी वाली वीडियोस पे, जिसपे मैंने आपको बताया था कि जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की डेट है वो इन्होंने बढ़ा दी। तो डॉक्यूमेंट्स तो यार अभी भी इनके अपलोड हो रहे हैं, ठीक है। सो अभी भी ये वाला जो लिंक है ये एक्टिवेट है, इन्होंने अभी लिंक को बंद नहीं किया। डॉक्यूमेंट्स अगर आप किसी भी कैंडिडेट्स ने डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किए, वो अभी भी जाके अपलोड कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि आप लोग की जो एग्ज़ाम डेट है वो कब तक हो सकता है, क्योंकि पहले हम कह सकते थे कि मार्च के एंड तक आप लोग की एग्ज़ाम डेट आ जाएगी। अब ड्यू टू कोरोना वायरस तो आप ये मान लो कि 31 मार्च तक तो आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। अब 31 मार्च तक एग्ज़ाम नहीं होगा, इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग टाइपिंग की प्रैक्टिस वगैरह छोड़ दो। सो टाइपिंग कंटिन्यू रखना, और अगर आप लोगों को टाइपिंग का मटेरियल चाहिए तो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप टाइपिंग का मटेरियल डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अब जो आपका एग्ज़ाम हो सकता है वो अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आप लोग की एग्ज़ाम डेट आ सकती है टाइपिंग की। तो अप्रैल तक पूरे पूरे चांसेस है आप लोगों की एग्ज़ाम डेट आ जाएगी। और टाइपिंग मटेरियल चाहिए तो आप लोग नीचे जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर सकते हो। यही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ छोटी सी शेयर करनी थी, जिसके लिए एक छोटी सी वीडियो बनाई है। सो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, और जो भी कैंडिडेट्स पहली बार चैनल पर विजिट कर रहा है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।